Welcome to the next part of our program today, which is speech on the Mazaat occasion. और मौजू हमारे मोहतरम मौलाना साहब तशरीफ लाए मैनचेस्टर से, तो उनके बड़े शुक्रगुजार हैं कि वो अपने शिकस्त में वक्त उन्होंने हमारी मदद की। मौजू उन्होंने रखा है इंसान, शैतान और इमाम। वाह। और लेट्स सी इंशाल्लाह व्हाट ही हैज टू टेल अस ऑन दिस। पहले बैत की जो तालीमात है उनसे हम तो बैरावत करने के लिए मैं दावत दे रहा हूँ जनाब मौलाना वक़ार हसन अकबरी साहब से, मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, हैदरी, मोहम्मद वाले मोहम्मद, अला इस्लाम पे बुलंदतर सलावात। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक और सलावात पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। नारा हैदरी, कब्जा करना है, पास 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 कब्जा नहीं होना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत का और जो हमारे सारे ऑनलाइन शामिल हमारे भाई डॉक्टर इन्होंने इस मिलाद का एहतमाम किया है। परवरदिगार करीम ने परवरदिगार करीम आज के जश्न का सदका उस इमाम का सदका है जिसके लिए इरशाद करता है अल्लज़ी बेबका है बकियत दुनिया अब यूं नहीं रोने का कला अब वजूद ही तबा का फिर अर्थो वसमा के इंसान जो खाना खा रहा है वो इसी मिल रही है वो उस इमाम के सदके की वजह से। बेशक बहुत परवरदिगार उस इमाम का सदका के जिसकी वजह से तो कायनात की रौनक और चहल पहल है। डॉक्टर साहब और तमाम मोमिनीन की तौफीक अता फरमाए, सब सोचे अभी अता फरमाए, परवरदिगार करीम ही करूँ मैं अपनी नहीं तो बदजूर फरमाए कि अपने खाना को बच्चों को सेते का भी वाजला था बढ़वा परवरदिगार करीम हमारे आपका हमारे वाल इमाम के दहूर में ताजीद फरमाए हमें आपके मोमिनीन की साथ में शामिल फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। इंशाअल्लाह وَاتَّقِ بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَا يَمْلِكُ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ وَلَا يُحْصِي نِعَمَهُ وَلَا ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الحكيم
كتاب المتين ما هو أصدق القائل ونقله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد سامعين دیکھا ذرا وقت میں اتنی ہے وہ سب نہیں ہے مختصر سا وقت ہے اور موضوع جو میں نے سوچا کیونکہ امام کے متعلق گفتگو ہے تو پہلے انسان کو سمجھایا جائے کہ انسان کیا ہے اور اس کے ساتھ شیطان کا تعلق کیا بنتا ہے اور پھر امام کی وجود کی ضرورت کیا ہے. اب یہ چیزیں چونکہ یہ تینوں کا کنیکشن جو ہے وہ ملے گا تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ایک انسان کو کیسا ہونا چاہیے اور پھر اس کام میں انسان کے رستے میں شیطان کا کیا مقام ہوتا ہے, کیا کرتا ہے, اور پھر اس میں ہمارے لیے امام جو ہے وہ اس کی ضرورت کیوں محسوس کی گئی ہے اور اللہ نے یہ ہدایت کا انجام کیوں مقرر کیا. ارشاد ربانی ہے مختصر سے بات میں زیادہ شاید تشریح نہ کر سکوں, پھر کبھی موقع ملا تو ان آیات کی تفسیر انشاءاللہ کوشش کی جائے گی کہ آپ کے سامنے پیش کی جائے. اللہ نے انسان کو قرآن مجید میں مخاطب کیا ہے اور قرآن مجید کا جو موضوع ہے وہ انسان ہے. قرآن مجید جہاں پر بھی گفتگو کرتا ہے وہ انسان اس کا موضوع ہے اور انسانیت کے قریب آ کے گفتگو قرآن کرتا ہے. اور قرآن کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم جو بات کر رہے ہیں پہلے اس کو اپنے میزان عقل پہ تولو اور یہ سوچو اور سمجھو کہ جو ہم بات کر رہے ہیں کیا یہ تمہاری میزان عقل پہ آتی ہے یا نہیں آتی. اگر ہماری میزان عقل میں نہ آئے تو قرآن کبھی یہ نہیں کہتا کہ ہمارا دعویٰ ہے کہ اس کو مانو نہیں. افلا یعقلون افلا یبصرون افلا یسمعون. سوچو جو ہم بات کر رہے ہیں, سوچو جو ہم بات کہہ رہے ہیں اس کو سمجھو, جو ہم بات کہہ رہے ہیں اس پہ غور و فکر کرو اور پھر دیکھو کہ تمہاری عقل کیا کہتی ہے کہ جو ہمارا پیغام ہے وہ واقعی آفاقی ہے. رسالت امام کے زمانے میں بہت سے لوگ ایسے تھے جو بظاہر تو انسان تھے لیکن وہ ہر وقت تعجیل توجیہ اور کس طرح سے انسان رسالت امام کے سامنے مختلف مثالیں لے کے آتے تھے. سورہ یاسین کے آخری حصے میں ارشاد ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. حبیب یہ آپ کے پاس آتے ہیں اور آتے ہوئے ہڈیاں لے کے آتے ہیں قرآن کی ہڈیاں اور مثال بیان کرتے ہیں کہ جب ہم رمیم ہو جائیں گے, پاؤڈر ہو جائیں گے, ہمیں زندہ ہونا پڑے گا, ہمیں کون زندہ کرے گا, تو پاؤڈر ہو جائے. قل هو الذي انشأكم أولا, ان سے کہو حبیب ابھی تو یہ ہڈیاں لے کے آئے ہیں, پاؤڈر لے کے آئے ہیں, ہم نے جب انہیں وجود عطا کیا تھا تو کچھ بھی نہیں تھا, ہم نے انہیں وجود عطا کیا, ہم نے انہیں عدم سے وجود عطا کیا ہے جب کچھ نہیں تھا, ابھی تو یہ ہڈیاں لے کے آئے ہیں. وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ, اور جتنے کا ہو خلق کی عالیم, جتنے بھی خلق کرنے کے طریقے ہیں نا خدا سب سے واقف ہے, خدا سب سے واقف ہے, یعنی خلق کرنے کا طریقہ ایک نہیں ہے, حل کرنے کے بہت سے طریقے. اب انسان کے مخاطب ہو کے اللہ نے انسان کو اس کی خلقت کا پہلا مرحلہ سمجھا. اللہ نے ارشاد فرمایا حل حتا سورہ انسان میں ارشاد فرمایا حل حتا علی انسان ان من الدهر لم یکن شایئا مذکورا انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج نبتلیه فجعلناه سمیعا بصیرا. ہم نے انسان کیا تمہارے اوپر کوئی ایسا وقت نہیں آیا تھا کہ تم قابل ذکر شعر نہ ہو, ہم نے تمہیں وجود ادا کیا اور ہم نے تمہارے وجود کا جو سلسلہ پیدا کیا ہے وہ دو ملے جلے پانیوں سے پیدا کیا ہے, دو ملے جلے اسباب سے پیدا کیا ہے اور تم اس دنیا میں تشریف لے آئے. یہ وہ انسان ہے جسے اللہ نے مادہ اسباب سے پیدا کیا, ماں اور باپ ملے تو پیدا کیا, یہ ایک طریقہ ہے. ایک طریقہ اللہ نے اور ارشاد قرآن مجید اور اس کی تائید جو ہے ان شاء اللہ قرآن کی دوسری سورہ سے کریں گے, لیکن یہ طریقہ آپ اپنے ذہن میں رکھیے کہ اللہ نے کس طریقے سے طریقہ اسباب سے انسان کو پیدا کیا جہاں پہ اس نے ماں اور باپ کے ذریعے سے اولاد کا سلسلہ قائم کیا. ایک سلوات پڑھیے محمد اللہ اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. دوسرے طریقے میں ماں اور باپ کو شامل نہیں کیا, دوسرا جو طریقہ اللہ نے خلقت کا بیان کرنا ہے اس میں ماں اور باپ شامل ہیں.
ارشاد ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ سعد ہے اور یہ کا اتنا سوال سورہ اس میں ارشاد ہوا اذ قال ربک للملائکہ انی خالق بشر من طین فاذا سویته ونفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین. ہاں حبیب اس کلمہ تذکر ہے حبیب کو مخاطب کر کے اللہ ایک پرانا زمانہ یاد دلا رہا ہے کہ حبیب وہ وقت یاد کرو جب اللہ عالمین کے پہلے بشر آدم کو مٹی سے تین سے تراب سے وجود عطا کر رہا تھا. حبیب تم یاد کرو یاد کرو ابھی یاد کروا رہا ہے نا. اچھا یہ آپ دیکھیے آیت یہ کہہ رہی ہے آدم کا وجود پہلے نہیں تھا تراب پہلے تھی. آدم کا وجود پہلے تراب پہلے تھی اور تراب ہو نہیں سکتی جب تک ابو تراب نہ ہو. جس نے ہوائیں جب چلتی ہیں وہ کہتی ہیں بشرم بائنا یدائی جا کے آگے بشارت دیتی ہیں کیا کہ ہمارے پیچھے رحمت آ رہی ہے. ہوائیں آتی ہیں بشارت دیتی ہیں کہتی ہیں گھبرانا نہیں ہمارے پیچھے رحمت آ رہی ہے ہمارے پیچھے رحمت آ رہی ہے. اچھا یہ ظاہر تو یہ مطلب ہے حقیقی معنی کیا ہے اس کا یعنی جتنے نبی آئے انہوں نے آگے یہی بتایا کہ گھبرانا نہیں ہمارے پیچھے رحمت آ رہی ہے. ہمارے پیچھے رحمت للعالمین جو ہے وہ آ رہے ہیں گھبرانا نہیں ہے. اللہ نے یہی ارشاد فرمایا ہے کسی میں یہ ارشاد ہے لو لا کلا ما خلق اللہ لا ابھی اگر ہم آپ کو حل نہ کر سکتے کائنات کی کوئی شے حل نہ کر دے اور رسول رسالت امام کا لقب جو قرار دیا ہے وہ ہے ابو طاہر. ابو طاہر اور میرے مولا علی کا جو لقب ہے وہ ہے ابو تراب. ابو تراب ابو تراب یعنی مٹی کباب ابو طاہر یعنی پانی کا باب. ابو طاہر پانی کا باب ابو تراب مٹی کا باب. اچھا یہ نہیں کہا کہ رسول خدا ابو تراب ہے نہیں رسول خدا ابو طاہر پانی کے باب ہے. مولا علی ابو تراب ہیں مٹی کے باب ہیں. آپ دیکھیں کائنات کی جتنی بھی اشیاء اگتی ہیں نا وہ مٹی سے اگتی ہیں زمین سے رسالت امام کو ابو تراب اس لیے بنایا شاید مجھے جو توجہ سمجھ آئی کہ ہم اگر کسی سے کہتے نا کہ تم محمد و آل محمد یا علی کا ذکر کیوں نہیں کرتے وہ کہتا میں علی کا تھوڑی کھاتا ہوں اللہ نے کہا ہم نے ابو تراب بنا کے بتا دیا جو بھی کھاتے ہو علی کے صدقے میں کھاتے ہو اس لیے علی کا تذکرہ کیا. نعرہ حیدری. پانی کا باب ہے رسول خدا مٹی کا باب ہے مولا علی. وضو کی آیت ہے جب ہم وضو کرتے ہیں انشاء اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوهکم وأیدیکم الى المرافق وامسحوا رؤوسکم وأیدیکم الى الکعبین. وضو کا ایک طریقہ ہے پورا بالکل. اور اس کے بعد فرمایا اچھا دیکھو تم پانی اس طرح سے وضو کرو. اچھا ولم تجدوا ماء جب پانی نہ ملا کیا کرتے ہیں پتھر پہ کر لیتے سونے پہ کر لیتے چاندی پہ کر لیتے کسی اور معدنیات پہ کر لیتے یہ کیوں ہوا پانی نہ ہو تو پانی نہ ہو تو پانی کا بلا پانی نہ ہو تو پانی کے بلافاس خلیفہ کو تراب کہتے ہیں. پانی ہے رسول خدا پانی ہے ابو طاہر. نعرہ حیدری. مشکل کیا بات ہے ابو طاہر کے بلافاس خلیفہ کو ابو تراب کہتے ہیں رسول خدا کے بلافاس خلیفہ کو مولا علی کہتے ہیں. ایک صلوات پڑھی محمد و آل محمد. اللہم صل علی محمد و آل محمد. دوسرا انسان کہ اس قادر ربوں کا دل ملائکہ نے کہا لیکن بشر ہمیں تین میں سے جب سوار ہوا تین مٹی سے بنا ہوا ایک انسان جسے ہمیں ہم سے پیدا کیا اسباب سے پیدا کیا ایک انسان وہ ہے جسے مٹی سے پیدا کیا اس میں کوئی نطفہ نہیں ہے کچھ نہیں ہے ایک اور انسان ہے اللہ نے اس کا دوسرا کیا
और बीबी होती वही है जो हिजाब में हो, माशाल्लाह सही है, बीबी होती वही है जो हिजाब में हो, जो हिजाब में हो वो बीबी नहीं है। पता खादत हिंदु ने हिजाब आ, ये बीबी हिजाब में चली गई। पार्सल लाई लाई हर रूह हा ना, हमने अब इसकी तरफ एक रूह को भेजा, हजरत इब्राहिम हमने इसकी तरफ एक रूह को भेजा। फता मत्ता लहा बशरन सबिया, वो एक इंसानी शक्ल में उसके सामने आ गया। अच्छा ये जो आने वाला है जिब्राइल अमीन जी का नाम है, ये इंसानी शक्ल में आए तो इनकी इनकी हकीकत है नूर। ये देखिए इंसानी शक्ल में आ गए ना, इंसान तो बन गया, ये नूर बन गया, ये इंसानी शक्ल में आए और नूर बन गए। इसमें किसी किस्म का ना नुतफा है ना मट्टी है, इंसानी शक्ल में आ गए और नूर बन के आ गए। अच्छा जैसे ही सामने आए और वो बीबी उस मकाम पे जब पर्दे में आए, यानी आप समझे वॉशरूम में चले गए, पर्दा हो गया, कोई भी नहीं जा सकता, अब वहां पे एक इंसान सामने आ गया। अच्छा बीबी ने कहा, इधर से देखा बीबी ने, अकालत आऊज़ बिका मिन रहमान इनते तकिया, मैं तुमसे अल्लाह की बला मांगती हूँ, तू कहाँ से आ गया। अच्छा ये जिब्राइल है जो हजरत मरियम के पास जाए तो इजाजत की जरूरत नहीं है, वाह वाह वाह, और यही जिब्राइल है जब हदीस के सामने आते हैं तो कहते हैं या रसूल अल्लाह आप फातिमा क्या मुझे इजाजत है कि मैं आ जाऊँ। बीबी सारा पे बुलंद तर सलावत, मैं तुमसे अल्लाह कितना मानते हो, तो मुत्तकी हो, ये बीबी कौन है? इस काल के मलाइका या मरियम ने अल्लाह इस्तफा के व तहर के व इस्तफा के अल्लाह की सारी आलमीन बतूल है, ताहिरा है, मरियम है, सब कुछ है, मासूमा है, ये कह रही है कि मैं तुमसे अल्लाह की कदा मानती हूँ, तू कौन है? मैं तुमसे अल्लाह की कदा मानती हूँ। कौला इन्ना माना रसूल रब्बे, उसने कहा मैं तुम्हारे तरफ अल्लाह का रसूल बन के आया, मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह का रसूल बन गया। ये आने वाला कौन है? इब्राहिम। किस शक्ल में आया? इंसानी है, नूर, लेकिन उहदा कौन सा है? रिसालत का। अगर कोई इंसानी शक्ल में नूर वाला उहदा रिसालत का ले आए तो मरियम की इस्मत वाली निगाह नहीं पहचानती कि ये कौन है, तो ये अंधा मुल्ला क्या पहचानेगा? हम जैसे हैं, अरे तुम्हारी नजर इतनी ज्यादा है मरियम से ज्यादा चली गई, मरियम नहीं पहचान रहे। कालत इन्नी आऊज़ बिका मिन रहमान, कौन है तुम? ला इन्ना माना रसूल रब्बे, मैं अल्लाह का रसूल बन गया, मैं अल्लाह का रसूल बन गया। ली आहा भी लाकी गुलामन ज़किया, ताकि तुम्हें एक बेटा दूंगा। ठीक है, तुम्हें एक बेटा दूंगा। कालत, उसने कहा कैसे बेटा बेटा होगा? अन्ना यकुन लिल गुलाम वलम तंसस्नि बशर, मुझे तुमसे बशर छुआ भी नहीं है। कितने तरीके आपको पता लगे, एक है नुतफे का, एक है मट्टी का, एक है नूर का, और एक है अल्लाह के अम्र। ठीक है, अब इंसान पे आइए, आपको पता चलेगा के अल्लाह ने, अच्छा ये कितने तरीके हो गए, चार तरीके हो गए। अच्छा ये क्या कोई फर्क नहीं चालू में? नहीं आप बताते तो नहीं है, एक सवाल है, नारा है श्री सलवात जी। देखिए ना, हर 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 पैदा होने वाला हकीकत के तरीका एक दूसरे से मुख्तलिफ है, हर एक नौयत मुख्तलिफ है, मकाम मुख्तलिफ है, ओहदा मुख्तलिफ है, तो ये सारे एक जैसे कैसे हो गए, ये कहाँ से आ गया? ठीक है, ये एक जैसे नहीं है। तो अब इशार हो रहा है, अब ये देखिए हकीकत के तरीके हैं, अम्र से भी इसको पैदा करता है, कुन से भी पैदा करता है, नुतफे से भी पैदा करता है, नूर से भी पैदा करता है। अब इंसान अव्वल जो है अल्लाह उसको किससे पैदा करेगा? ये तो हमारी बात है। आप देखिए मैं आपको समझाता हूँ, आप जहाँ पे किसान हैं, बहुत से लोग शायद किसान घराने से गुजर चुके होंगे, गंदम का जब सीजन आता है ना तो किसान एक दाना जमीन में बोता है, और जब बीज वहां पे जमीन के सपोर्ट कर देता है, कुछ हिस्से के बाद एक कैनी निकलती है, उसमें सिट्टा आता है और सिट्टे में दाना आता है,
तो जब उसमें दाना आ जाता है तो उससे जब इंसान से पूछा जाए कि तुम इस दाने को क्यों नहीं निकालते, क्यों नहीं निकाल निकाल दो, तो आप में से भी हर दाना यही कहेगा, आप में से भी हर दाना यही कहेगा कि अभी हम इसको नहीं निकालते, क्यों अभी इसके निकालने का वक्त नहीं आया, क्यों नहीं आया, क्या क्योंकि अभी ये अपनी कमाल की मेराज को नहीं पहुंचा, कमाल की मेराज पे नहीं पहुंचा, कब पहुंचेगा, कहा उस वक्त पहुंचेगा जब उसी हालत में आ जाएगा जिस हालत में जमीन के सुपुर्द किया, जिस हालत में जमीन के सपोर्ट किया था, जब तक कि उसी हालत में वापस ना आ जाए ये अपने कमाल पे नहीं पहुंचेगा। अच्छा, हर चीज अपने कमाल पे उसी वक्त पहुंचती है जब तक उसी हालत में ना आ जाए जिससे उसकी इब्तिदा हुई थी, जिससे उसकी इब्तिदा हुई थी। अब इस कायनात की इब्तिदा कहाँ से है, दूसरी दुनिया में तशरीफ लाएगा। छोड़ा नहीं है जहाँ से उसने मापे और आले मोहम्मद पे अटैक नहीं किया। अच्छा, हदीस तो ज़ईफ हो सकती है, कुरान तो ज़ईफ नहीं है, जो भी कायनात में जितनी भी शय है वो सारी अल्लाह की हमद कर रही है, अल्लाह की तारीफ कर रही है, अल्लाह की इबादत में मसरूफ है। ये इंसान है जो कभी आगे पीछे हो जाता है, कायनात की हर शय अल्लाह की इबादत में मसरूफ है। और इंसान इंसान कहलाने का लायक ही वही है जो अल्लाह के उन कानून की पासदारी करे, जिसके लिए दुनिया में भेजा गया है। तो अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि कायनात की जितनी भी शय हैं वो सारी अल्लाह की इबादत में मसरूफ है। और रसूल खुदा ने इरशाद फरमाया कुल इनकान अल रहमान वाला कुन व अना अव्वलुल आबिदीन। हबीब से कह दो ये कायनात में जितनी भी इबादत करने वाली चीजें हैं ना, ये सारी इबादत करती है लेकिन अव्वलुल आबिदीन में बेशक अव्वलुल आबिदीन मैं हूं। फिर सूरह आले इमरान में शब्द है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अफ़ग़ाइर दीन अल्लाह यकून बल अस्लमा मन फिस समावात वल अर्ध तो आ वकर आ मैला ही जाऊं। ये जमीन और आसमान में जो भी है ना ये सब तस्लीम, सब मुसलमान, जमीन मुसलमान, सूरज मुसलमान, चांद मुसलमान, सितारे मुसलमान, कायनात की जितनी भी शय है सारी मुसलमान है, सारी मुसलमान है। अच्छा, आपने देखा कभी किसी ने कलमा पढ़ा होगा, कभी किसी ने कलमा पढ़ा हो, ये कलमे का मसला सिर्फ अबू तालिब के लिए सलवात का ही पानी बदवा लेगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले, ये सारी मुसलमान है। और मेरे रसूल के क्या चार गुना कुल इन सलाती व नुसुकी व मा यहया व मा माति लिल्लाह रब्बिल आलमीन ला शरीक ला व बिदालिक उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन। वाह, अव्वलुल मुस्लिम जो है रसूल अल्लाह का नाम है। तो कायनात की जो अव्वल इब्तिदा है वो सारा जमात से है। अब इंसान हमारी हकीकत समझिए, आप इंसानी काम में तो समझिए, अब मैं इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा के आप वो शैतान पे और फिर अपने ईमान पे देखते हैं। अल्लाह ने जब सूरह सात में शायद फरमाए इस काल रब्बुका लिल मलाइका इन्नी खालिकुन बशरन मिन तीन, क्योंकि पहली बात तो वहां से शुरू हुई ना इंसान से ज़ाहिरा कि जब हम इसका इसको संवार दें, ठीक है, जब इसको संवारे रूह आने से पहले सजदा ना करना और रूह आने के बाद देर ना करना। रूह आने से पहले सजदा नहीं है, रूह आने के बाद देर। अच्छा, ये माजरा क्या है कि रूह का क्या ताल्लुक है सजदे के साथ, रूह का क्या ताल्लुक है सजदे, रूह आएगी तो सजदा होगा नहीं तो नहीं होगा। अल्लाह ने शायद फरमाया वही सवालों का कहने रूह कुल रूह मिन अमर रब्बी, ये तुमसे रूह के बारे में पूछते हैं कि रूह क्या है हबीब आप से, ये तुमसे पूछते हैं, पूछने वाले और हैं बताने वाला और है, ठीक है ना, जो पूछ रहे हैं वो कह रहे हैं कि हम जो बता रहा है वो सियासत नहीं है। वाह
जो बताने वाला है वो और है, जो पूछ रहे वो और है। वजह साधो न कान रूह बिल्कुल रूह मिन अमर रब्बी। अभी आप इसे कहिए कि रूह जो है वो अल्लाह का अमर है और मिन है, मिन है मिन जुजियत का, तबीयत का, सारी रूह नहीं है, सारा अमर नहीं है, अमर का एक जुज है। ठीक है, यानी एक पूरा सा आपको ले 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 जो इसमें सोना से निकाल के ये मिन में से तो आपको समझ में आ जाएगा मिन। अब जब ये अम्र है, ये पूरा अम्र नहीं है, ये अम्र का एक जूस है। तो अल्लाह ने कहा, चाहते दे देखा मुलाले ने शायद नहतो लाला ने शायद बनाया कि माले आदमा माले माले ने आदमा वल फख्र और वल नुतफा वा अखरजु जिफा। इंसान तो किस चीज पे फख्र करता है, तुम्हारी इब्तिदा भी नजीस है, तुम्हारी इंतहा भी नजीस है। ठीक है, तुम्हारी इब्तिदा भी नजीस है, तुम्हारी इंतहा भी नजीस है। कैसे? और जब तुम मर गए मुस्लिम मसले में इतना हुआ जिसने तुम्हें हाथ लगाया उसको गुस्ल वाजिब हो गया। ये क्यों गुस्ल वाजिब हो गया? सारे कहते हैं इसलिए हुआ गुस्ल वाजिब हो गया क्योंकि उसमें से आम्र निकल गया। नहीं मैं अपने अपने दीवाना था अपने नारा भी लगा सलवार में अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अच्छा, उसमें से रूह निकल गई आम्र, इसमें इसको हाथ लगाओगे तो तुम्हारा गुस्ल वाजिब क्यों हो जाएगा? अभी तो ठीक था क्या? नहीं, इसलिए इसमें से आम्र निकल गया, आम्र का एक जुज निकल गया। अच्छा, इंसान अगर आम्र से एक लम्हा आम्र से जुदा हो जाए तो इंसान नजिस हो जाता है। माशाल्लाह, नारे हैदरी, इंसान इंसान से आम्र और आम्र इंसान से एक लम्हे के लिए जुदा हो जाए तो इंसान नजीस है, और जो इंसान औलिल आम्र से दूर हो। वाह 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 वाह, लेकिन चले अब बात आ गई है तो लश्कर वालों सुनो, अल्लाह ने मुझे मिन कुल्लि शाइन सबबा व अल्लाह ने मुझे के ताइन व मिन कुल्लि शाइन सबबा, अल्लाह ने मुझे परिंदों की बोलियां सिखाई हैं और मिन कुल्लि शाइन हर शाइन में से थोड़ा थोड़ा सा इल्म दिया है। ठीक है, अब जब सुलेमान का लश्कर रुका काला, उन्होंने देखा एक जगह से जगह हालिया रोशनी आ रही थी। काला मालिया मालिया राहल हुद हुदा अमकान में लगाई गई, उन्होंने कहा मैं देख रहा हूँ कि हुद हुद नहीं है, काना में लगाई गई तो गायब हो गया। इन्नी राहुल बहुत देर पर था अदाब शरीर और लावाज बाहर ना हुआ, मैं उसे शरीर दान दूंगा या उसे जिबा कर दूंगा, जिबा कर दूंगा। ये नबी अल्लाह, आप को अल्लाह ने मीन का थोड़ा सा दिया है और आप थोड़ा सा रहम तो करें। ठीक है, थोड़ा सा रहम करें। ये क्या माजरा हो कि आप कह रहे हैं इतने गुस्से में कि मैं जो भी जो हुद हुद है अपनी जगह पे वो पे नहीं है, मैं उसको शदीद अदाब दूंगा या ज़िबा कर दूंगा, ओ या अल्लाह या अन्ना कि सुल्तानी मुबीन या मेरे पास एक वादे खबर लेकर। ये क्या वजह है, नबी क्यों कह रहा है? नबी ये बता रहा है जो नबी को नबी की इजाजत के बगैर छोड़कर एक लम्हे के लिए भी चला जाए तो उसकी सजा यही है कि उसको ज़िबह कर दो। एक सलमान भाई है मोहम्मद वाले, ये मीन की मीन की मीन मीन है, सारा नहीं है, कुछ दिया। और यस अलूना का अन दिल करने हैं, तुमसे दिल करने के बारे में पूछते हैं, कुल अभी वाले से कहिए
कि हम आपसे इसका जिक्र करेंगे, उनको भी मिन दिया। ये नबी है जिनको मिन देता है, और हमारे इमाम के लिए हमने इमामत को कुल कुछ मिन भी नहीं दिया, कुल का कुल हमने इमामत दिया है। ठीक है, आप देखिए फायदा सवाई तो हुआ नफा तो मिन रू की, जब इसमें सवाल होता है और इसमें रू का एक जूस फूंक दो ना, फाका उला उस आजरी और जब तक कि काफिर खुद खुल के सामने ना आ जाए। ठीक है ना, आज लोग हमसे पूछते ना कि ये लोग अगर इतने अच्छे थे तो साथ में क्यों रहे, तो उनसे पूछिए अगर ये शैतान इतना अच्छा था तो मलाइका के दरमियान क्यों रहा, क्या साथ साथ में रहना इस बात की दलील है कि ये साथ में रहना इस बात की दलील नहीं है। अल्लाह ने शायद बताना मेरा काफिरीन कैसे था, अच्छा वक्त में बहुत किला था लेकिन आप सुन लीजिए, जब अल्लाह ने हदीस साफ पढ़ते हैं ना जिब्राइल परवरदिगार ये चादर के नीचे कौन है, ये चादर के नीचे कौन है, ये क्यों कहा, क्या जिब्राइल को नहीं बता कौन है यार चादर के नीचे। अच्छा पलम मत तमलना जमीया है, ठीक है पलम मत तमलना जमीया का मतलब जब हमारा नूर कामिल हो गया, चादर के नीचे जब हमारा नूर कामिल हो गया, अब जिब्राइल ने कहा यार रब्बे वमन तहतल किदा ये चादर के नीचे कौन है, अब कहा जब नूर कामिल हो तो जिब्राइल कह रहा है। अब अल्लाह ने इरशाद फरमाया वाइका रब्बुका लिल मलाइका, अल्लाह ने जब मलाइका से कहा इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, मैं जमीन पर एक खलीफा बना रहा हूँ, قالوا الله تعالى فيها ما يرسل فيها ويسبح بما ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال اني اعلم ما لا تعلمون, तो उन्होंने कहा परवरदिगार तस्बीह तो हम भी करते हैं, हम पे नजर कर हमें बना ले, अन्य आलम अल्लाह जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते, वो अल्लाह आदम अस्मा को रहा हमें आदम को सारे अस्मा के नाम बताए, और फिर हमने अस्मा वाली हस्तियां मलाइका के सामने पेश की, फकाला आम पे उनकी भी अस्माई हा उलाई कोई तुम सादिकी, तुम जो कहते हो कि हम तुम्हें बताएं कि मैं खलीफा बनाए, बताओ कि ये कौन है, बताओ भी तुम ये कौन है। उस वक्त मलाइका ने फिर यही कहा इन्नी, मलाइका क्या कहा या रब है परवरदिगार हम नहीं जानते, सुभानक ला इल्मा लना इल्ला मा 'अल्लमतना इन्नका अंतल अलीम, परवरदिगार हम नहीं जानते मगर जितना तूने हमसे कहा नहीं बताइए कौन है, कहा या रब हम बेहुम बेस्मा आदम तू इनको बताइए कौन है, फिर आदम ने सबको बताया कि ये कौन है, قال عالم عالم اب لكم اني عالم غيب السماوات والارض وعالم ما تبدون وما كنتم تكتمون, क्या मैंने तुमको नहीं बताया था कि मैं जो मैं जानता हूं तुम नहीं जानते, तो सामने सजदा किया इब्लीस, इब्लीस ने नहीं किया, अब अवस्थ बढ़ा वकाना मिल काफिरीन, उसने तकबर किया और काफिरीन में से हो गया।
कहा या भैसो माँ माना का सूर्य माँ पर तो भैया दैया तुम्हें किसी ने रोका कि तुम सज्जन करो आज तक बढ़ता हूँ तुम तमिल आलिम क्या तुम अपने आप को मुखबर समझता है या अपने आप को आलिम में से समझता है अपने आप को आलिम में से समझता है तू क्या तू समझता है कि तुम आलिम जैसा है फाफरोज निकल जाते हैं रजी तू रजी निकल जाते काला लड़का निकल को दानती है इसने कहा काला रख ले ओ मेरा परवरदिगार तू मुझे मोहलत दे तू मुझे मोहलत दे इलाइयों में उपासन जब तक तू क़यामत तक सबको उठाएगा उस वक्त तक ये इब्लीस को कैसे पता चला कि सबको उठाएगा अभी तो कोई नहीं है अरे भाई अभी तो एक आदम है ये इब्लीस को किसने बता दिया सब हो जाएंगे इब्लीस के इल्मे गैब पे ईमान है इमाम के इल्मे गैब पे शक करते अच्छा इब्लीस का ये ईमान है अभी इमाम पे हम आ जाएं इब्लीस का ये ईमान है कि अगर अल्लाह मोहलत दे तो शैतान भी क़यामत तक जिंदा रह सकता है ये कैसा मुसलमान है जो कह रहा है कि इमाम महदी इतने अरसे जिंदा कैसे बहुत खूब एक सवाल पर इमाम पढ़वा ले अल्लाह अल्लाह मोहम्मद मौला अबान दिन इलाकों में बात तो मुझे मोहलत दे जब तक तो क़यामत को सब सबको उठाएगा अच्छा सबको उठाएगा तो मोहलत मांग रहा तो खुदा का अच्छा हम तुम्हें मोहलत देते हैं अच्छा ये आप जानते हैं ये अभी अल्लाह तआला कह रहा है ना उसको मालिकुल मुल्क मान रहा है साहिबे कुदरत मान रहा है ये फिर शैतान क्यों है इसने क्या कसूर किया एक्सेप्ट नहीं किया ठीक है सारे कहेंगे इतने भी आप मसलक इतने भी उलमा इस्लामिया से पूछिए ये शैतान क्यों है कहा इसलिए शैतान है क्योंकि अल्लाह को मान रहा है अल्लाह जिसे मनवाना चाहता है बहुत खूब अल्लाह को मान रहा है अल्लाह जिसे मनवाना चाह रहा है उसे नहीं मान रहा इसका मतलब है कि बंदगी का तकाजा यही है कि तुम जिसे मानो वो जिसे मनवाए उसे भी मानो नारायण है और इंसान की अजमत इसी में आती है जिसे मानो जिसे मनवाए उसे मानो इब्लीस ने कसूर ये हुआ कि अल्लाह को माना अल्लाह जिसे मनवा रहा था उसे नहीं माना अब मैं दस बस्तार करूं कि शायद बहुत से लोगों का कसूर ये होगा वो रसूल को तो मान रहे होंगे लेकिन रसूल जिसे मनवाना चाह रहा है मन गुन तो मौला के अगर उसकी विलायत से इनकार उसने कहा मुझे क़यामत के लिए मोहलत दे अच्छा इब्लीस को क़यामत तक की मोहलत दी गई क़यामत तक अच्छा अब देखिए जो मक्का में जाता है उसकी जेब कौन काटता है ओहो जेब कौन काटता है पूछो भाई तुम्हारी जेब किसने काटी मैंने शैतान अच्छा आप शैतान शायद देखा होगा आज मैं आपको शैतान दिखा देता हूँ आप देखिए आप जब कभी नमाज पढ़ते हैं ना नमाज आपने अपनी सजदागाह रखी कभी शैतान लेके गया आप मक्का में जाइए कैसे ही सजदागाह सामने रखेंगे लेकिन शैतान कैसे लेके जाएगा एक सलवात में अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक नाम जाके ले जाएगा अच्छा मक्का में कौन है भाई शैतान और किसने बोला था शैतान अच्छा ये नजब में जाते हैं मुझे वहाँ पे भी बैठ जाती है ये नजब में किसने शैतान पाकिस्तान में शैतान न्यूकासल में किसने और गलाया है बुरे काम हो रहे हैं शैतान ने लाहौर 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 अच्छा भाई शैतान वहाँ किसने इतनी गाफिल थी शैतान कौन है अल्लाह का दुश्मन है अल्लाह का दुश्मन इतनी ताकत एक लम्हे में वहाँ से वहाँ वहाँ से वहाँ वहाँ से वहाँ शैतान के पास इतनी ताकत है तो क्या इमाम के पास इतनी ताकत नहीं होनी चाहिए शैतान के पास अगर इतनी ताकत है तो इमाम के पास होनी चाहिए अकल क्या कहती है अगर शैतान अच्छा मुसलमान अजीब है जो वहां पे भी कोई मसला होता है कहते शैतान ने कर दिया अच्छा शैतान गैब में रहकर तुम्हें गुमराह कर सकता है तो इमाम गैब में रहकर तुम्हारा हादी नहीं हो सकता इमाम ज़माना अलैहि सलाम पे बुलंद तर सलावात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये किस तरह से मुमकिन है
शैतान की गैबत में ईमान है, इमाम की गैबत से इंकार करने, शैतान को गैब में रहकर उसको मुख्तार मानते हो, इमाम को मुख्तार मानते हुए तुम्हें शिर्क नजर आता है, शैतान को हर जगह मानते हो, इमाम को हर जगह बुलाने से क्या मौत पड़ती है। अब देखिए ये मसला है। अब जहाँ पे भी उलमाए इस्लामिया जहाँ पे भी मसीह का तस्करा हुआ है, कोई आएगा और इकबाल ने यही कहा है, दुनिया को उस महदीए पर हक की जरूरत हो जिसकी निगाह दल दलाए आलम अफगान, दुनिया को जरूरत है कोई माने ना माने, दुनिया को महदी की जरूरत है। अच्छा, जब दुनिया मानती है और दो अकीदे हैं, एक अकीदा यह है कि इमाम महदी गायब है, एक अकीदा यह है कि इमाम महदी की विलादत होनी है, बल्कि दोनों का ये अकीदा है, दोनों ये मानते हैं कि इमाम महदी की वजह से दुनिया में अदल व इंसाफ कायम होगा, जुल्म व जोर जो है वो खत्म होगा। अब एक सवाल यह है वहां पे किया जाता है कि ये किस तरह से मुमकिन है कि इमाम महदी 1200 साल से जिंदा है, किस तरह से। अच्छा, हजरत उज़ैर एक दफा जा रहे थे नबी के और जा रहे थे गधे पे सवार थे, सवारी थी गधा अंबिया की सवारी है, अब तो बहुत सी गाड़ी चला गई गधे के साथ भी, लेकिन अंबिया की सवारी जो है वो गधा थी, गधे पे सवार होते थे और खाना लेके जा रहे थे। एक बस्ती से गुजरे तो गुजरते हुए कहा कि परवरदिगार उजर गई बस्ती है, तो इसको जिंदा कैसे करेगा। परवरदिगार ने कहा इनको तो बात नहीं करूँगा, पहले तुम्हें बताता हूँ, पहले तुम्हें जरा बताता हूँ कि कैसे। 100 साल के लिए सुना दिया, 100 साल, आप भी सोते हैं, आप भी सोते हैं, आप सोते हैं, और नींद का दूसरा नाम है मौत, ठीक है, नींद का दूसरा नाम है मौत। आपने देखा आपने जुमला कह रही है, चले बात आई है, आप घर में सोए हुए ना, आपकी रूह जो है वो नजफ में, इराक में, पाकिस्तान में, ईरान में, बहुत सी किस जगह पे आप, ठीक है, आपका अमर जो है आपसे जुदा है, अमर आपसे जुदा है, वहाँ पे घूम रहा है, फिर रहा है। अच्छा, अल्लाह ने अपने वजूद की दलील आपके बदन में रख दी, वाह वाह, कहते हैं ना वो कैसे वो है, आंखें कैसे होंगी आपकी, देखें किस तरह से अल्लाह ने रूह में बता दिया, वहां पे है नजफ में है, आपका कहां का है, आपका बच्चा आया सुबह, उसने आपके कंधे पे हाथ रखा और उसने कहा बाबा उठिए, बाबा उठिए, रूह जो है वो इतनी दूर है, एक लम्हे के करोड़ में इसमें वापस आ गया। रूह क्या है, कहा था अम्र का एक जुज है, अम्र के एक जुज में इतनी ताकत है, एक लम्हे के करोड़ में इससे फासला है, तो जो उलिल अम्र है, जिंदा हुए आंखें खुली, आंखें उठ के बैठे देखा कितना सोया, जो खाना है वो बिल्कुल महफूज है, लेकिन तुम्हारा गधा देखो बिल्कुल किस तरह से हड्डियां, लेकिन आप देखो नहीं कैसे जिंदा कर रहे परवरदिगार, हड्डियां आ रही है, गोश्त आ रहा है, खून आ रहा है और दोबारा जिंदा हो रहा है। कि गधा अगर नबी के साथ पड़ा रहे और 100 साल भी पड़ा रहे जब जिंदा होगा तो गधा होगा, इंसान नहीं हो सकता, इंसान तब होगा जब मोहब्बत मोहम्मद वाले मोहम्मद हो कि साथ ना हो दूर हो तब इंसान, कि हम तुम्हें जिंदगी देंगे, तो आप सवाल होता है कि किस तरह से जिंदा है, मौजूद शायद मौजूद निकल जाए, परवरदिगार ने कहा कि हम तुम्हें जिंदगी अदा करेंगे शैतान का, अब जरूरत थी कि इमाम को भी जिंदा किया जाए। अब 125 अरब से ज्यादा मुसलमान है दुनिया में, डॉक्टर भी हैं, साइंसदान भी हैं, और सारे ये कह रहे हैं कि दुनिया में जुल्म है, जंगे हैं, नाइंसाफी है, ये तब खत्म होगी जब इमाम महदी तशरीफ लाएंगे,
जब इमाम मेहदी तशरीफ लाएंगे तब दुनिया में जंगे खत्म होंगी, अमन होगा, इंसाफ होगा, सब बोलबाला होगा। और अमन का ये हालत होगी कि शेर और बकरी के गार्ड से मानेंगे, ये इंसाफ होगा। सारे कहेंगे वाह सुभान अल्लाह। अच्छा ये सब सारे मान रहे हैं, एक अरब से ज्यादा मुसलमान हैं, तो इनसे कहिए जब तुम वजूद मेहदी को मान भी रहे हो और कह भी रहे हो कि जब इमाम मेहदी आएंगे तो अमन काम होगा, तो तुम इस तरह करो एक इमाम मेहदी बना लो, एक अलग से बनाने में तुम आए लो, एक अलग से लाए मुसलमान को बना दो। कहेंगे अच्छा साइंसदान भी हैं, इंजीनियर भी हैं, सितारों पे कमांडे भी डाल रहे हैं, सब सब कुछ है, तो बना दो। क्यों नहीं बनाते? कहते हैं अच्छा बना दो लें, लेकिन हम जिससे भी बनाएंगे वो हम जैसा होगा। बहुत माशाल्लाह, इसे भी बनाएंगे वो हम जैसा होगा। दो दिन तो ठीक रहेगा शायद, तीसरे दिन कहे कि अगर मैं आगे पीछे बहक जाऊं तो मुझे सीधा कर देना। नहीं बना सकते, और यही मंतक है, यही जवाब आएगा कि हम नहीं बना सकते। अच्छा अब मैं जुमला कहूँ, जब तुम सवा अरब से ज्यादा मुसलमान हो और तुम समझते हो कि इमाम मेहदी की जरूरत है और तुम ये कहते हो कि हम बना नहीं सकते, तो इनसे पूछिए जब तुम सवा अरब से ज्यादा हो के रसूल खुदा का बारहवां जानशीन नहीं बना सकते, तो रसूल खुदा का पहला कैसे बना सकते? माशाल्लाह वाह, रसूल खुदा का पहला जानशीन तो मैं किसने कहा कि तुम बनाओ? नहीं बना सकते। रसूल खुदा का पहला जानशीन भी नहीं हो सकता, रसूल खुदा का बारहवां जानशीन नहीं बना सकते, रसूल खुदा का पहला भी नहीं बना सकते। अब इंशाअल्लाह इमाम मेहदी की बात है, जब 15 शाबान 255 हिजरी को दुनिया में तशरीफ लाए तो इमाम हसन अस्करी अलैहि सलाम ने एक सलात हुई, सामने वाले गुंजाइश बहुत कली लगी, लेकिन सुनिए जब तशरीफ लाए दुनिया में तशरीफ लाने वाले थे तो इमाम ने कहा अपनी फूफी हकीमा से कि फूफी आज हमें रह चाहिए, आज हमारी हुज्जत खुदा की विलादत होने वाली है। तो बीवी ने कहा कि कौन से हरम से हो गए, कौन से हरम से? कहा जो इनकी माँ होगी वो बीवी नरगिस का। अच्छा कहा लेकिन कोई आसार नजर नहीं आया, आसार नजर नहीं आया। अच्छा नहीं फूफी माँ को भी जाएगी आज ही रात का। जब आधी रात गुजरी बीबी कहती मैं अपने बैठी हुई थी गुस्से में, देखा कोई आसार नहीं, मैंने दिल में सोचा इमाम ने तो कहा था कि आज आ रहा था, कोई आसार। अब इमाम ने अपने हुजरे से आवाज़ दी, इमाम ने अपने हुजरे से आवाज़ दी, मैंने दिल में सोचा इमाम ने अपने हुजरे से आवाज़ दी। इमाम वो नहीं होता जो सामने देखे, इमाम वो है जो दिलों के हालों को जानता है। अब इमाम वो इमाम मालूम ना हो सभी, या इमाम इमामत की मंजिल पे फाइज है चाहे माँ की गोद में क्यों ना हो। तो इमाम ने कहा बीबी अम्मा जो अम्र हमने कहा है उसको शक कीजिए, और वक्त आने वाला है। बीबी कहती मैंने देखा कि इतने में बीबी नरगिस मतून नजर आई, उनका चेहरा नूरानी हो गया, बदन मुतसलसल हो गया। मैंने बीबी को सीने से बताया, मैंने सुना कद्र की तिलावत की, कहती है जब मैं सूरह कदर पढ़ रही थी तो पीछे से बच्चा भी सूरह कदर पढ़ रहा था, सूरह कदर पढ़ रहा था। इतने में देखा कि नूर जाहिर हुआ, वो नूर सर सजदा हुआ, सजदे में सर रखा और सजदे में सर रखकर खुदा की तस्बीह और तकदीस करने लगा। इमाम ने कहा कि अपने मर्रा मेरे पास लाए, अपने पास लाए, और जब अपने पास लाए और लाने के बाद कहा कि जब उसके माँ के पास ले आए, जब ले गए तो तायर आए, सब्ज रंग के तायर आ गए, और जब सब्ज रंग के तायर आए तो इमाम ने कहा कि ले जाओ जाओ। तो ये कौन है? कहा कि हम जिब्राइल अमीन हैं, मलाइका के साथ आए हैं जो इनकी हिफाजत का जिम्मा करेंगे। एक सवाल बड़ी बहुत ज्यादा आपकी जगह में आपकी तमाम करो चले गए। अब दो जो गैबतें शुरू हो गई, गैबत सुल्ला और गैबत कुबरा। अलामा मुकद्दस अर्तवेली बहुत बड़े आलिम थे, मुज्तहिद, जब भी कोई मसला पेश आता था जब भी हरम में अमीरुल मोमिनीन ने तशरीफ ले जाते थे। एक शाम बहुत देर हो गई और मसला समझ नहीं आ रहा था, हरम में अमीरुल मोमिनीन चले गए, तो खुदाम जो उसने कहा कि मैं इनको रोकूं, लेकिन क्या देखता है कि जैसे ही आगे बढ़े ताला खुद खुल रहा है, दरवाजा खुद खुल रहा है। आगे बढ़े और आगे बढ़ने के बाद आवाज़ दी अस्सलाम वालेकुम या अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन आपके मेरा सलाम। आगे से जवाब आया वालेकुम सलाम या शियाती, ओ मेरे शिया तुम पे मेरा सलाम। अल्लाह देखिए कितनी बड़ी मंजिल है कि आज ही किसी को अपना शिया कहने की सनत है। तो कहा मुकद्दस क्यों तशरीफ लाए हो? कहा मौला ये मसला समझ लिया। तो मुकद्दस मेरे पास में आया, मेरे पास में आया मुझे क्या पता इमाम कहाँ पे,
मुकद्दस तुम्हें नहीं पता ना कहाँ है, मुझे तो पता है तुम्हें, माशाल्लाह तुम्हें नहीं पता ना वो कहाँ है, मुझे तो पता है, मुझे तो पता है तो वो कहाँ पे है। अच्छा इमाम के पास जाओ। अब इमाम जो है वो गायब नहीं है, इमाम मौजूद है, हम गायब हैं। इमाम को कोई पर्दा गायब नहीं कर सकता। मिसले हजरत यूसुफ, यूसुफ भाइयों के साथ बैठे हुए ना भाई, देख रहे हैं खाना खा रहे हैं, नहीं बताइए यूसुफ का। लेकिन जैसे यूसुफ ने कहा ना भाई यूसुफ, ये तो यूसुफ है, अरे ये हमारे यहाँ क्या हो गया था, हमें पता ही नहीं, ये यूसुफ है। इमाम की मिसाल वही है, जब जहूर फरमाएंगे ना तो होगा कि हमने तो उनको कहीं देखा हुआ, हम तो इनसे मिले हुए हैं। हज के मौके पे वो होते ही मौजूद हैं, हज हो ही नहीं सकता जब तक इमाम मौजूद ना हो। एक सलवात पढ़ी मोहम्मद वाले, अब इमाम जो है वो मौजूद है, हमने आपको तैयार करना है। अब जब इमाम जुमाना ज़बूर फरमाएंगे, तशरीफ लाएंगे, तो कहाँ पे आएंगे हम, काफे अनदरो इलाका आपकी किताबत की बात, काफे को देखना इबादत है। अब इमाम जो है वो काबा की दीवार के साथ टेक लगाएंगे और क्या मंजर होगा आप सोचिए, एक नजर इमाम पे जाए, एक नजर काबे में जाए। इमाम कहेंगे जिसने आदम को देखना मुझे देखे, जिसने नूह को देखना मुझे देखे, जिसने ईसा को देखना मुझे देखे, जिसने चाहता मासूमीन में से किसी को देखना मुझे देखे। इमाम कह रहे ना मुझे देखो, अब कहेंगे मैं इमाम हूँ, अब कहेंगे अच्छा ये तुम इमाम हो, तो गवाह कौन है तुम्हारा, गवाह भी होना चाहिए। तो दो गवाह है, अल्लाह है और अली है, साथ में कुरान भेजा, तो एक गवाह का होना जरूरी है। कुरान और अली रसूल खुदा के गवाह है, अली के तीनों से दो गवाह है, कुरान और इमाम हसन, इमाम हसन के दो गवाह आने चाहिए, कुरान और इमाम हुसैन, इमाम हुसैन के दो गवाह हैं, कुरान और इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम ज़ैनुल आबिदीन के दो गवाह, इमाम बाकी और कुरान, इमाम जाफर सादिक और कुरान, इमाम मूसा काज़िम और कुरान, इमाम अली रज़ा और कुरान, इमाम मोहम्मद तकी और कुरान, इमाम अली तकी और कुरान, इमाम हसन अस्करी की इमामत के दो गवाह हैं, इमाम ज़माना और कुरान। अब इमाम ज़माना के लिए भी दो गवाह होने चाहिए, एक कुरान तो मौजूद है और दूसरा मासूम भी तो होना चाहिए। इसीलिए अल्लाह ने हजरत ईसा को उठा दिया, हजरत ईसा को उठा दिया, और जब वक्त ज़हूर होगा हजरत ईसा तशरीफ लाएंगे, अव्वल व बायत जो सबसे पहले बायत होगी वो हजरत ईसा आ इमाम ज़माना की करेंगे। आपने लाइकली सुना है, मैं इसको थोड़ा सा इसको थोड़ा एक्सप्लेन करूँ, सबसे पहली बायत जो करेंगे वो हजरत ईसा करेंगे, किसकी, इमाम ज़माना की। हजरत ईसा कौन है, नबी है, साहिब कलमा है, साहिब किताब है, साहिब मौजज़ा है, कलीमुल्लाह है, वो बायत लेंगे नहीं, बायत करेंगे। जब ईसा जैसा नबी 12वें इमाम की बायत ले नहीं सकता, बायत कर सकता है, तो कोई काफिर रहने वाला ये किस तरह से मुमकिन है कि अली की बायत आगे बढ़ के कहे कि अली तुम मेरी बायत करो। एक सलवार वाली मोहम्मद आपकी तो बिना देखा में इजाफा हो हमारे साथ, एक सलवार वाली मोहम्मद। अच्छा अब एक आखिरी आज से जब डॉक्टर इस्लाम कुछ अर्सा पहले जिंदा था, तो जंग में खबर आई कि डॉक्टर इस्लाम और अहमद ने इमाम महदी होने का दावा, ठीक है, उसने दावा कर दिया, और अगले दिन तरदीद आ गई कि मैं डॉक्टर इस्लाम अहमद इमाम महदी होने का दावा कैसे कर सकता हूँ, जबकि मेरे जो ननिहाल थे वो कुरैशी खानदान से थे, और मेरे जो ददियाल थे पहले काफिर थे बाद में मुसलमान हुए, पहले काफिर थे बाद में मुसलमान, इमाम महदी कैसे हो सकता, इमाम महदी कौन है रसूल खुदा के बारे में, तो उसने मसला हल कर दिया कि जो काफिर हो और बाद में मुसलमान हो वो रसूल का बारवा नहीं हो सकता, और जो आधी जिंदगी जिसने कलमा ना पढ़ा हो वो रसूल खुदा का पहला कैसे हो सकता। क्यों, तू मेरा मौला,
तू मेरा मौला है। क्यों क्यों कह रहे हैं? कहा था मन तू तो मौला होता आधा अली जिसका मैं मौला उसके अली मौला। रसूल ने बोला है ईसा के मौला, अली है ईसा के मौला, रसूल खुदा है आदम के मौला, अली है आदम के मौला, रसूल खुदा है मूसा के मौला, अली है मूसा के मौला, इमाम जमाना भी है ईसा के मौला। और ईसा जानते हैं कि अल्लाह ने इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तसद्दुकू बैना यदै अल्लाह वा रसूल, अल्लाह के रसूल से आगे बढ़ने की कोशिश ना करना। अरे क्यों ईसा आप आगे बढ़े? आवाज आई, क्या तुम मुझे मोमिन नहीं समझते? माशाल्लाह वाह वाह वाह, क्या तुम मुझे मोमिन नहीं समझते? अरे ईसा कहना क्या चाहते? कहा आयत नहीं पढ़ी, जो भी आगे बढ़ेगा वो ईमान से खारिज हो जाएगा। अल्लाह का रसूल कह रहा है कि मैं आगे नहीं बढ़ रहा इसलिए कि मुझे पता है कि मैं मोमिन हूँ और अल्लाह का हुक्म यह है कि क्या है, इतनी बर्दाश्त क्या है। ईसा जैसा नबी जब बारहवें को नहीं पढ़ा सकता तो अरब का मुशरिक जो मुसलमान हुआ हो वो अली और रसूल को कैसे पढ़ा? माशाल्लाह जियो माशाल्लाह। एक सवाल बड़ी मोहम्मद अल्लाह मोहम्मद जो एक बहुत ही एक अनमोल खजीना दिखा है इंशाल्लाह उसपे अभी बारी बारी कमेंट्स किए जाएंगे तो मेरी बारी आएगी तो मैं इंशाल्लाह उसपे करूँगा। तो इंशाल्लाह मेरा ये कुछ याद किया हुआ सफलता इसमें अगर कमी बेची तो माफी का तलबगार हूँ। मेरे हाथ में दुआ कीजिएगा अल्लाह सबको अजर अज़ीम अता फरमाए। माशाल्लाह